السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في الكتاب المجيد الرحمن علم القرآن خلق الإنسان وعلمه البيان. محترم حضرات، پاسبان عربی کے نام سے جس چینل کا آغاز ہم نے کیا ہے اس کی ایک تمہیدی گفتگو جو ہے ہم نشر کر چکے ہیں، اور آج بھی ہمارا یہ خیال تھا کہ پہلا سبق ہم کم سے کم نشر کر دیں گے، لیکن مصروفیات کی بنا پر ممکن نہ ہو پایا، لہذا آج ہم ان طلبہ و طالبات کے لیے، ان سیکھنے والوں کے لیے کچھ تمہیدی اور بنیادی باتیں بتانا چاہتے ہیں، اور علماء کو بھی جو مساجد میں ائمہ ہیں، امام ہیں، یہ مدارس میں مدرس کی حیثیت سے کام کرتے ہیں. پورے ملک میں ایک لہر پیدا ہوئی ہے اسلام کے تعلق سے، ایک بیداری پیدا ہوئی ہے، اور لوگ توحید کے مفہوم سے واقف ہوئے ہیں، اور خاص طور سے نوجوان جو ہیں دلائل کی بنیاد پر عقیدہ توحید وابستہ ہو رہے ہیں اور شرک اور بدعت سے اپنا ناطہ توڑ رہے ہیں. ایک عجیب سی لہر ہے، ایک عجیب سی انقلاب ہے، اور یہ دیکھنے میں آیا ہے، تجربہ مشاہدہ ہے، کہ نظریات میں، افکار میں تغیر اور انقلاب پیدا ہونے کے بعد ان طلبہ میں، ان طالبات میں عربی زبان کو سیکھنے کا ایک شوق اور ایک رغبت پائی جاتی ہے. تو پھر وہ کتابیں تلاش کرتے ہیں، ریفر کرتے ہیں، اور اپنے آس پاس کے علماء سے یا مدارس کے علماء سے یا ائمہ سے عربی سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. اور ہمارے ائمہ و علماء اور مدرسین جو ہیں قدیم انداز کی جو عربی ہے، جو مدارس میں سکھائی جاتی ہے، جو انگریزی زبان کی طور پر یا جدید تقاضوں کے طور پر نہیں ہوتی ہے، بلکہ وہی پرانا ڈھب جو ہے اسی انداز میں سکھاتے ہیں، لہذا طلبہ و طالبات عربی زبان کی محدودیت کے شکار ہو جاتے ہیں. سالہ سال پڑھنے کے بعد بھی وہ عربک کے اسٹرکچرس کو انگلش میں نہیں بول پاتے ہیں، یا انگلش کے اسٹرکچرس کو عربی میں نہیں بول پاتے ہیں، کیونکہ ہمارے علماء کو بھی اس کی مشق نہیں ہوتی ہے، اور اکثر علماء انگریزی سے ناواقف ہوتے ہیں، تو عربی زبان کے جملوں کو انگلش میں کیسے بولنا ہے، یا انگلش کے جملوں کو عربی زبان میں کیسے منتقل کرنا ہے، اس علم سے ناواقف ہوتے ہیں. اگر واقف ہوتے ہیں تو محدود پیمانے پر واقف ہوتے ہیں. لہذا ہم نے یہ سوچا، یہ طے کیا کہ ہم جدید دور کے تقاضوں کے مطابق اور جدیدیت کی بنیاد پر جدید عربی، جو قدیم عربی سے مربوط ہو، اس انداز پر طلبہ و طالبات کو یہ اسباق، یہ لیسنس فراہم کریں. لیکن اس کے لیے بے حد محنت شاقہ جو ہے درکار ہے، مطلوب ہے. ہم علماء سے اور ائمہ سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ ماشاء اللہ تمہیدی اور بنیادی اور اساسی اور کلیدی جو عربی ہے اس سے واقف ہوتے ہیں. وہ اصل میں ماضی، مضارع، امر اور عربی کے مصادر جو ہیں یہ اس کا علم ہے، اور ہمارے علماء بحمد ہی تعالیٰ بخوبی اس سے واقف ہوتے ہیں. لیکن عربی کے ان جملوں کا انگلش میں اسٹرکچر کیا ہوگا، یا انگریزی کے جملے اس کو انگریزی عربی زبان میں کیسے منتقل کریں گے، یہ ایک فن کی بات ہے. کہ جن علماء نے، آج تو بہت سے علماء جو ہیں انگلش پڑھ کے آتے ہیں، اور نہیں پڑھ کے آتے ہیں تو بعد میں وہ بی اے اور ایم اے کرتے ہیں، یا بر بنائے رغبت و شوق وہ کوشش کرتے ہیں، اور بحمد ہی تعالیٰ تقریباً 50% علماء تو ایسے ہیں جو اپنی مدارس سے بنیادی اور اساسی انگریزی تعلیم کو حاصل کر کے ہی آتے ہیں، اور اگر نہیں آتے ہیں تو یہاں پر کوشش کر لیتے ہیں. تو انہیں کوشش یہ کرنا چاہیے کہ انگریزی زبان کی جو ٹینسز ہیں 12، ان ٹینسز کے بدل اور سبسٹیچیوٹ عربک میں کیا ہے. اگر وہ اس بنیاد پر، اس لائن پر سوچ کر کے تدبر و تعمق کے ذریعے آگے بڑھیں گے تو بڑی آسانی ہو جائے گی. جیسے انگریزی میں
प्रेजेंट सिंपल प्रेजेंट टेंस, सिंपल पास्ट टेंस, सिंपल फ्यूचर टेंस है, ज़माने हाल, ज़माने माजी, ज़माने मुस्तकबिल। और कंटिन्यूस के लिए प्रेजेंट कंटिन्यूस, पास्ट कंटिन्यूस एंड फ्यूचर कंटिन्यूस टेंस हैं। और परफेक्ट के लिए प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, पास्ट परफेक्ट टेंस एंड फ्यूचर परफेक्ट टेंस है। और इसके बाद में आखिर में है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस एंड फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस। ये 12 टेंसेज हैं इंग्लिश के अंदर में, लेकिन अरबी जुबान के अंदर में एक माजी जो है वो बहुत से जमानों को घेर लेता है। यूं ही मुजारे जो है बहुत से जमानों को घेर लेता है, जैसे हुआ यज़हबु लिस्सूक, वो बाजार जाता है, तो इसका मतलब वो जाता है, जा रहा है, जाएगा और जा रहा होगा, यानी महज मुजारे जो है, यक्तुबु यक्तुबान यक्तुबूना तक्तुबु तक्तुबान यक्तुबना, ये जो है मुजारे कम से कम अपने आप में कम से कम 4 जबानों का मुतहम्मिल है। वो जाता है, वो जा रहा है, वो जाएगा और जा रहा होगा। तो हमारे उलमा जब सिखाएं अरबी जुबान तो वो इंग्लिश में इतनी जानते हो कि वो बताएं कि देखो भाई, ही गोज टू द मार्केट एंड ही इज गोइंग टू द मार्केट एंड ही हैज गॉन टू द मार्केट एंड ही हैज बीन प्लेइंग सिंस मॉर्निंग। तो उनको आप बता सकें कि भाई अरबी के अंदर में महज यही काफी है। फिर माजी आता है, तो माजी में कतबा, उसने लिखा। तो सिर्फ कतबा जो है याद कर लेने से, कतबा की गर्दान माजी हिफ्ज करने से, याद करने से कितने टेंसेस बन जाते हैं। इंग्लिश में तो बड़ी लंबी चौड़ी हेल्पिंग वर्ब्स होते हैं, लंबे लंबे जुमले होते हैं, नेगेटिव के अलग होते हैं, लेकिन अरबी के अंदर में तो बहुत ही आसानी है। जैसे कि कतबा या जहबा, तो जहबा जहबा जहबू जहबत जहबता जहबना जहबत जहबतुमा जहबतुम जहबती जहबतुमा जहबतुमना। अब उलमा का ये फर्ज है कि वो काना की गर्दान जो है याद करवा दें। काना काना कानू कानत कानत कुन्ना कुंत कुंतमा कुंतुम कुंती कुंतमा कुंतुन्ना कुंतो कुन्ना कुन्ना। तो उनको बताएं कि भाई जहबा वो चला गया, वो चला गया था, तो काना जहबा और कानू जहबू और कानत जहबत कानता जहबता कुन्न जहबना कुंत जहबता कुंतुमा जहबतुमा कुंतुम जहबतुम कुंती जहबती कुंतुमा जहबतुन्ना कुंतु जहबना कुंतु जहबतु कुन्ना जहबना कुन्ना जहब। इस तरीके से बताएं उनको कि गर्दाने काना की गर्दान जहन नशीन कर ले, बच्चों को याद कराएं। लईसा की गर्दान और काना की गर्दान जो है वो तलबा को, तलबात को पहले याद करवा दें। जैसे हुआ हुमा हूं, ये पर्सनल प्रोनाउन जो है, यानी व्यक्तिवाचक, ये व्यक्तिवाचक सर्वनाम जो है, आई ही यू दे ही शी इट जो होते हैं इंग्लिश में, तो इनको अरबी में कहते हैं, इंग्लिश में कहते हैं पर्सनल प्रोनाउन, और अरबी में कहते हैं ज़माइल शख्सिया। तो हुआ हुमा हुम हिया हुमा हुन्न अंता अंतुमा अंतुम अंती अंतुमा अंतुन्न अना नहनो। तो बच्चों को पहले ही दिन से ये गर्दान सिखा दी जाए कि भाई हुआ माने वो, एक मुदक्कर के लिए, लड़के के लिए, हुमा माने वो दो, और हुम माने वो सब, और हिया माने वो मुन्नस के लिए, शी के लिए, और हुमा वो दोनों, यानी मर्दों के लिए और मुजक्कर के लिए, मोनस के लिए, स्त्रीलिंग के लिए, पुल्लिंग के लिए, हुमा दोनों एक यक्षा हैं। आखिर में हुम वो सब और हुन्ना वो सब औरतें, तो हिया वो औरत, हुमा वो दो औरतें या दो लड़कियां, और हुन्ना वो सब, अंता तू, अंतमा तुम दो मुजक्कर के लिए, और अंतुम तुम सब, अंती तू ए आयशा तू लड़की के लिए, अंतमा तुम दो, अंतुम न तुम सब, अना मैं, नहनो हम दो और नहनो हम सब। तो हुआ हुम हुआ हुमा हुम हिया हुमा हुन्ना अंता अंतमा अंतुम अंति अंतमा अंतुम ना अना नहनो। ये अगर बच्चों को जहन नशीन करा दी जाए और खूब जम के बताया जाए कि हुआ माने वो, हुमा माने वो दोनों, अगर वो जहन नशीन कर लेंगे तो सैकड़ों जुमले बन जाएंगे। और अगर आप गर्दाने काना याद करवा दें तो काना के तालमेल से, यानी माजी में काना का तालमेल, वो उनके जहन नशीन हो जाएगा। तो माजी की गर्दान के साथ साथ में काना और लईसा की गर्दान भी याद करा दी जाए, क्योंकि लईसा का इस्तेमाल करने से लईसा लईसा लईसत लईसता लसना लसता लस्तमा लस्तुम लस्ती लस्तमा लस्तुमना लस्तो लसना लसना, इस तरीके से बच्चों को याद कराया जाए। उनको उनसे कहा जाए कि देखो लईसा लईसा लईसु लईसा लईसा लईसु
वो है, वो नहीं है, वो दो नहीं है, लैसु वो सब नहीं है, लैसत वो लड़की नहीं है, लैसता वो दो लड़कियां नहीं है, लसना वो सब नहीं है, लस्ता तू नहीं है, लस्तमा तुम दो नहीं हो, लस्तुम तुम सब नहीं हो, लस्ती तू नहीं है लड़की, लस्तमा तुम दो नहीं हो, लस्तुन तुम नहीं हो, लस्तो मैं नहीं हूँ, लसना हम दो नहीं है और लसना हम सब नहीं है। तो लईसा की गर्दान बच्चों को याद करा देंगे ना, बच्चे तो दो मिनट में याद करते हैं। मैं तो अपनी नशिस्तों में अपने तलबा को, ये हमारे बैठे हैं सामने जो है आबिद और जुहैब और अभी घाटकोपर से आने वाले एक तालिबे इल्म हैं अब्दुल अजीज, जो कल्याण में हाल ही में मुंतकिल हुए हैं अमृत पाप मिल्डिंग में, और अभी मिले हैं पहली बार और उनको सीखना है अरबी। इनको मैंने बताया है, इनको मैंने अब तक नोट्स नहीं दिए हैं जी। मैंने कहा देखिए आप पढ़ेंगे अरबी जुबान तो पढ़िए, लेकिन आप के अंदर मैं टैलेंट पाता हूँ, दिमाग पाता हूँ, हिफ्ज़ पाता हूँ, कुव्वत हाफ़िज़ अच्छी है आपकी, हम नोट्स नहीं लिखाएंगे, सिर्फ हाफिज़े की बुनियाद पर गर्दानों को याद करवाएंगे। बेहमद ही ताला तीन महीने हो चुके हैं, कम से कम एक साल की अरबी सीख चुके हैं, वो अब एक भी नोट्स नहीं लिखाए हैं, सामने बैठे हुए हैं और अभी आपके सामने आएंगे भी इंशाल्लाह ये तीनों हजरात, जो आपके मैं सामने आपके बात करूंगा वो उसका जवाब देंगे इंशाल्लाह। तो मतलब ये है कि बच्चों को गर्दान याद कराइए, यानी ज़माइर शख्सिया हुआ हुआ हूँ हिया हुआ हुन्ना, और काना की गर्दान याद कराइए, क्योंकि काना की गर्दान से बहुत से टेंसेस और बहुत से ज़माने बन जाते हैं। काना का इस्तेमाल माजी के साथ बहुत से टेंसेस बना देता है, और यूं ही काना का इस्तेमाल मुदारे के साथ जो है बहुत से टेंस बना देता है। तो बस इस तरीके से जो है हमारे उलमा जो हैं जदीद बुनियादों पर, इसके अलावा गर्दान जो है जैसे कि हाजा की अस्माउल इशारा डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन जो होते हैं, जैसे इंग्लिश में होता है दिस एंड दैट, ऐसी अरबी में होता है हाजा हाजाने और हाउलाए, ये अस्माउल इशारा है। हाजा माने ये एक मुजक्कर के लिए है, नो मैस्कुलिन के लिए है ये, और हाजाने ये दो, और हाउलाए ये सब मुजक्कर के लिए है। फिर हाजी ही ये मोनस के लिए है, हाजी ही जैसे हाजी ही बिन तो ये लड़की है, और हाताने ये दो लड़कियां ये दो औरतें, और हाउलाए ये सब औरतें, यानी हाजा हाजाने हाउलाए हाजी ही हाताने हाउलाए, ये मुजक्कर मोनस के लिए दोनों एक जैसे हैं, हाउलाए ये सब, और औरतें रहें तब भी हाउलाए, और वहाँ पर तस्निया डुअल के लिए हाजाने मर्दों के लिए है और हाताने औरतों के लिए है। ऊपर हाजा जो है मुजक्कर की मुजक्कर वाहिद के लिए है ना, हाजा वो, हाजा माने ये और हाजी ही ये। तो इस तरीके से अगर आप ये जहन नशीन कर देंगे हाजा, लोग क्या करते हैं किताबों के अंदर में कि हाजा का एक सबक है, फिर हाजी ही का अलग से एक सबक है, फिर तस्निया का लेते हैं मुसन्ना का हाजा ने हाता ने, दूर जाकर के अब बहुत दूर जाकर के दसवें सबक में जो है जमा लेते हैं हा उलाए, फिर जालिका वो के लिए लेते हैं जालिका किसी, खैर हाजा जालिका को एक मकाम पर ले लेते हैं कि हाजा किताबुन जालिका कलमुन, ठीक है ये, लेकिन उसके बाद तस्निया जालिका वो जानिका जानिका को जाने कहाँ लाएंगे, फिर उलाइका वो सब, और तिल का मोनस के लिए है डैट, तिल का ताने का जाने कहाँ लाएंगे, और फिर उलाइका, खैर उलाइका दोनों एक जैसे हैं, उलाइका औलादुन वो लड़के हैं और उलाइका बनातुन सब लड़कियां हैं। इस तरीके से पूरी गर्दान का तिया पाछा कर देते हैं, भेलभाल बना देते हैं, सब मुंतशर कर देते हैं, जबकि पाँच मिनट की मेहनत के साथ में एक बच्चा जो है ये गर्दाने याद कर लेता है। आप यकीन कीजिए पांच मिनट के अंदर में, मैं बताता हूं आपको, अभी देखिए हाजा हाजाने हा उलाए हाजी हाजाने हा उलाए हाजा हाजाने हा उलाए हाजा हाजाने हा उलाए हाजा हाजाने हा उलाए हाजी हाजाने हा उलाए हाजी हाजाने हा उलाए। इसके बाद जो है जालिका जालिका उलाएगा तिल का तानिका उलाएगा, बहुत ही आसान है बोलने में, जालिका जालिका उलाएगा, जालिका माने वो, और जानिका माने वो दो मुजक्कर के लिए, और उलाएगा वो सब, और तिल का वो लड़की, और तानिका वो दो लड़कियां, और उलाएगा वो सब लड़कियां। इस तरीके से हाजा हाजाने हा उलाए हाजी ही हाजाने हा उलाए, जालिका में जालिका जानिका उलाएगा तिल का तानिका उलाएगा, पांच मिनट में बच्चे जहन नशीन कर लेते हैं। अरे बच्चे इतने, हमारे इंग्लिश स्कूल के बच्चे इतना बड़ा बैग लेकर जाते हैं स्कूल में कि चल नहीं पाते, इतना दिमाग उनके अंदर में है, वीडियो और ये
मोबाइल के अंदर में इतने मास्टर हैं कि हम जैसे लोग जो हैं इतनी इतनी बातों के लिए यहाँ अपने शागिर्दों के मोहताज हैं, लेकिन हमारे बच्चे घर में ना दुनिया भर के वेबसाइट खोल लेते हैं और उसमें काम कर लेते हैं, गेम खेल लेते हैं। तो बच्चे जो हैं बहुत ज़हीन हैं आज के, और हमारे मतलब जो उलमा हैं बहरहाल उन्होंने जैसा सीखा है वैसे ही पढ़ाएंगे। तो मेरा मतलब ये है कि ज़मायर शख्सिया यानी आई वी यू रे ही शीट ये यानी कि हुआ हुआ हूँ हिया हुआ हूँ ना अंत्यंतुमान तुम ना। इसके अलावा असमाउल इशारा है हाजा हाजा ने जो मैंने अभी बताए, और इसके अलावा काना की गर्दान, लैसा की गर्दान, और उसके बाद में जो सुलासी जो फेल है ना कतबा कतबू कतबत कतबता कतबला कतब तो इस तरीके से ये पूरी गर्दान जो है। फिर बता दिया जाए कि भाई इसके अंदर 6 टाइप हैं, कि समय वो हम इस वक्त अभी सिखा नहीं रहे हैं, इशारा कर दिया है। तो उलमा जो है सुलासी के जो 6 बवाब है ना, समय यस्म हो फतह यफ्त हो है ना, और कतरा यक्तलो रसरा यंसरो हसीब यहसीब, वो जो 6 हैं वो सब जो हैं उनको जहन नशीन कराएँ और बताएँ और बाद में अम्र बताएँ। तो इस तरीके से हमारे तलबा को बुनियादी मालूमात यानी मुजारे की और माजी के गर्दानों को जहन नशीन कराएँ और हटा दें उनको तीसरे चौथे दिन ही। पहले हुआ हुमा हम असमाउल इशारा और काना रईसा की गर्दान और एक अलीमत अलीमना ये गर्दान माजी की और एक मुजारे की, फिर अम्र देखा जाएगा बाद में, वो बात की बात है। मेरा इतनी गुफ्तगू से, ये गुफ्तगू दरअसल ख़ास तौर से हमारे उलमा व आइम्मा से मुतालिक है, हमारे उलमा जिनके हम खादिम बनने के लायक नहीं हैं। हमारे उलमा जो हैं मदारिस से निकल के आते हैं, अल्लाह ने उनके सीने में उलूम और फ़नून का एक समंदर मौजन कर दिया है, वो आते हैं और मदारिस में मसाजिद में इल्म दीन फैलाते हैं, अरबी ज़ुबान सिखाते हैं। आज पूरी फसल बहार दीन की जो है उन्हीं के दम कदम से है हमारे उलमा बहुत, लेकिन अब क्या किया जाए, जदीद दौर के तकाज़ों से गालिबन अगर जो लोग वाकिफ़ नहीं हैं उनकी बात कर रहा हूँ, जो वाकिफ़ हैं बुरा ना माने, जो नए लोग हैं जो जदीद दौर से माशाल्लाह बहुत बड़े बड़े उलमा हैं जो जदीद अरबी जदीद इंग्लिश से वाकिफ़ हैं, जो नहीं जानते उनके लिए है। तो मैं गुजारिश करता हूँ कि उलमा व आइम्मा से, देखिए अभी तो ये तमहीदी गुफ्तगु थी, एक वीडियो में हमने 15 मिनट के लिए बताया था कि अरबी ज़ुबान क्या है, और इस वीडियो में हमने उलमा के लिए हल्की फुल्की गाइडलाइंस मिली क्या भी साथ है, लेकिन बहरहाल उलमा तो हमारे उलमा हैं, हम तो फ़ोन करके हमेशा उनसे मुज़ाकरा करते हैं, उनसे सवाल करते हैं, उनसे सीखते हैं माशाल्लाह। तो हम गुजारिश करते हैं अपने उलमा से कि हमारे आने वाले वीडियोज़ जो हैं वो इंशाल्लाह हिदायत देंगे कि कैसे काम करना है, कैसे आगे बढ़ाना है। हाँ, मदारिस के उलमा और मदारिस के आइम्मा और मुदर्रसीन और मुअल्लिमात और मुअल्लिमीन से एक गुजारिश है कि अपने स्कूल में जो मदरसा है उन तमाम बच्चों को इस वीडियो का लिंक, ताकि वो सब्सक्राइब करें, लिखा दें बोर्ड पर और उनसे कहें कि घर में अपने वालिदैन से बोलें कि इसको सब्सक्राइब करो, ताकि वो जो लिंक जो है पहुँच जाए तो हर तरफ जो है फैल जाए और सब्सक्रिप्शन हो तो लोग ज़्यादा से ज़्यादा जो है इससे फ़ायदा उठाएं, ये करना चाहिए। और इसके अलावा जो मसाजिद में जो दीनदार तबका है उनको सब्सक्राइब कराएं, और इसके अलावा मोहल्ले के अंदर में जो दीनदार तबका है, जो अरबी के मुश्ताक हैं, जो अरब कंट्री जाना चाहते हैं, उनसे मिल करके, यानी सब्सक्रिप्शन जो है बहुत ज़रूरी है, और उलमा का तआवुन बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उलमा ही तो हमारे सिराज हैं, वही तो हमारे लैंप हैं, वही तो हमारी शमें हैं। तो हम उलमा से गुजारिश करते हैं कि अगर वो हमारा तआवुन करेंगे तो हम एक समंदर बहा देंगे इंशाल्लाह स्ट्रक्चर्स का, और जदीद अरबी और जदीद इंग्लिश जो कदीम से मरबूत है, ये जदीद अरबी नहीं है, वही अरबी है, जदीद का नाम जो है इसलिए कर दिया गया है कि इंग्लिश में इसके हमने सब्स्टिट्यूट दिए हैं, इसका बदल, हर जुमले का बदल जो है हमने इंग्लिश में दिया है। जैसे कि हुआ ये जबो, मतलब यम हुआ ये जबो तो यफल हाजल अमल तो यम बगी लहू, इस तरह यम बगी के एडिशन से एक शुद्ध जुमले बन जाते हैं। काना अले ही हच्चिगो, इस तरीके से जदीद अंदाज में जो है हम स्ट्रक्चर बताएंगे आपको कि भाई अरबी के इस जुमले का इंग्लिश में क्या वर्जन है, और इंग्लिश के इस हैड यू गॉन टू द मार्केट आई वुड हैव बीटन यू, अगर तुम वहाँ गए होते तो भाई ये काम करता, ये इम्पॉसिबल कंडीशन है, इसको अरबी में कैसे बोलेंगे, लव ज़हबत हुनाक लवजत तो का जालिकल रजुल। इस तरीके से जो जुमले, यानी इंसान जो जुमले बोलता है वो जुमले उसको आना चाहिए, जो भी जुमले इंसान बोलता है उस हर जुमले का अंग्रेजी में क्या स्ट्रक्चर है और इंग्लिश में क्या है और अरबी में क्या है, ये आना चाहिए। हम इन्हीं खतूत की बुनियाद पर इंशाल्लाह मुस्तकबिल में आपसे कलाम करने वाले हैं, आप दुआ फरमाइए, आप उलमा के और हमारे मुदर्रसीन मुदर्रसात
और हमारे उलमा के ताउन के बगैर ये अजीम उस्तान मिशन मुमकिन नहीं। हम गुजारिश करते हैं कि इंशाल्लाह आप ताउन कीजिए, और हमारा अनकरीब आज हमारा प्लान था कि हम एक सबक पेश कर देंगे लेकिन नहीं कर पाए, कल से इंशाल्लाह हमारी वीडियोज़ आएंगे। अल्लाह से आप दुआ फरमाइए।